So, good morning, everybody. I am Yash, and welcome to Hacktoberfest at Road to Code. Before getting into what it's all about and what we are going to do, let's learn about DigitalOcean and Hacktoberfest itself. So, DigitalOcean is a cloud computing vendor that offers an infrastructure as a service, that is, IaaS platform for software developers. It is very popular with open source developers. It helps with open source contribution projects. It helps millions of developers easily build and test and manage and scale applications of any size. DigitalOcean is also the sponsor for this event for Hacktoberfest, right? So now let's learn what exactly Hacktoberfest is. Okay, so it is a month-long celebration of open source software run by DigitalOcean in partnership with GitHub and Twilio. It is open source for everyone, like everybody can participate from the community. Okay, you just need to have a Git or GitHub account and maybe some skills to contribute to the open source. So you have to make PRs, that is pull request, which should get accepted. And when you make four of this successful pull request, you are eligible to get the goodies and the t-shirts. I'll tell you more about it. The interesting part is that when you've completed this four PRs, the merges, you get a limited edition t-shirt from Hacktoberfest. Not just that, stickers and also DigitalOcean credits for free. You also get an option for planting a tree on your they'll plant a tree on your behalf, DigitalOcean. But I'd suggest that you just get the t-shirt and goodies and plant the tree yourself. Okay. Now this is not just about winning a t-shirt. Okay, t-shirt is just like to encourage you to participate, to make you learn about open source contribution, to make you learn about GitHub pull request and forking and how different working with different how working with different repositories goes. T-shirt is just to act like an incentive to make you work harder and make things interesting. This is the eighth year of this very famous and helpful event. You can learn about pull requests and forking repositories and open source in this event. So, what a pull request basically is, it's like you improve or upgrade a contribution of someone else or a code base. You can, like a repository, you take a repository in your PC, improve it, make changes, and commit them. And when you're done with such four successful merges, when they get accepted by the maintainer, you are eligible to get those free t-shirts and all those goodies. Okay. Now I'd like to call upon Suraj, who will tell you about GitHub. So over to you, Suraj. थैंक यू यश। तो यश सर ने आप लोगों को बता दिया है कि व्हाट इज हैक्टोबर फेस्ट। तो हैक्टोबर फेस्ट ऐसे एक ग्लोबल सेलिब्रेशन है जहाँ पे हम ओपन सोर्स को सेलिब्रेट करते हैं। इसका मतलब ये होगा, ओपन सोर्स मतलब कि आप जो भी कोड करते हो वो पब्लिकली अवेलेबल रहता है। और हैक्टोबर फेस्ट ओपन सोर्स किस तरीके से वर्ल्ड को चेंज कर रहा है और हमें वहाँ पे क्यों कंट्रीब्यूट करना चाहिए, इसके बारे में लोगों को अवेयर करता है, लोगों को इन द सेंस डेवलपर कम्युनिटी को अवेयर करता है। और उन लोगों ने यहाँ पे कंट्रीब्यूट करना चाहिए, इसलिए उनको छोटे मोटे इंसेंटिव्स भी प्रोवाइड करता है। तो आप सभी लोग अगर एक स्मॉल प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट करते हो तो आपको भी टी शर्ट मिलने वाली है। तो ये दोनों सेशन अटेंड करना आज रोड टू कोड की तरफ से, एक अभी रहेगा एंड सेकेंड सेशन विल बी ऑन 4 PM। तो यहाँ पे हम आप कंप्लीट एक छोटा सा ऐप बनाओगे, उसको गिटहब पे पुश कैसे करते हैं, एग्जैक्टली गिटहब क्या होता है, गीट क्या होता है, देन पुल रिक्वेस्ट क्या होती है, और किसी के साथ कोलैबोरेशन में प्रोजेक्ट में वर्क कैसे करते हैं, ये सारी चीजें हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो लेट मी शेयर माई स्क्रीन। यस सर, कैन यू कंफर्म दैट माई स्क्रीन इज विजिबल टू एवरीवन? Yes, it's visible. ओके, तो देखो मैंने अभी गिटहब की वेबसाइट ओपन की है। तो जिस तरीके से आप अगर कोई काम करते हो और उसको शोकेस करना है तो हम एक वेबसाइट बनाते हैं या कोई ऑनलाइन पोर्टफोलियो बनाते हैं। जैसे आप ऑफलाइन अगर किसी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप क्या करते हो कि आपका रिज्यूमे दिखाते हो। तो ये गिटहब ऐसे कोड होस्टिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम हमारे प्रोजेक्ट्स एंड कोड होस्ट कर सकते हैं।
तो बेसिकली सारे डेवलपर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया टूल है, बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप आपके कोड बेस को होस्ट करके रख सकते हो। तो यहाँ पे रिपोजिटरीज दिखेंगे आपको। तो एक रिपोजिटरी का मीनिंग होता है आपका एक प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे बायोट्री है, पासवर्ड नीटर है, डीएसए सेप्टेम्बर, एंड यहाँ पे और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। तो जब भी आपको कोई आपका प्रोजेक्ट होस्ट करना है तो आपको गिटहब का यूज करना चाहिए। इसके बेनिफिट्स क्या है? इसके बेनिफिट्स ये है कि आप कोलेबोरेशन में काम कर सकते हो किसी के साथ। दूसरा इसका बेनिफिट ये है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप सारे प्रोजेक्ट्स आप होस्ट कर सकते हो। और अगर आप किसी को आपके स्किल्स शोकेस करना चाहते हो तो इंस्टेड ऑफ टेलिंग देम कि जस्ट मुझे सी या लैंग्वेज आती है, सी प्लस प्लस आती है, तो इसके अलावा आप डायरेक्टली उनको शो करो कि आपने सी प्लस प्लस में कितना वर्क किया है, सी लैंग्वेज में कितना वर्क किया है, आपने वेब डिजाइनिंग में कितना वर्क किया है, आपने एंड्रॉयड डेवलपमेंट में कितना वर्क किया है, या आप डायरेक्टली आपके कोड बेस के थ्रू उनको शो करो और वो कोड बेस आप यहाँ पे होस्ट कर सकते हो। तो फर्स्ट कीवर्ड है आपके लिए रिपोजिटरी। तो रिपोजिटरी का मीनिंग होता है एक ऐसा फोल्डर जो गिटहब पे होस्टेड है, उसके अंदर आपका प्रोजेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे रिपोजिटरीज वाले सेक्शन में आपको अभी बहुत सारे रिपोजिटरीज दिख रहे होंगे। बट बिफोर दैट मैं एक बार रिपीट कर लेता हूँ कि गिटहब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम हमारा कोड होस्ट करके रख सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। जिस तरीके से आप आपके फाइल्स गूगल ड्राइव में स्टोर करके रख सकते हो, वैसे ही डेवलपर्स अपने प्रोजेक्ट्स गिटहब पे होस्ट करके रख सकते हैं। यहाँ पे जो एक फोल्डर होता है उसको रिपोजिटरी कहा जाता है। और यहाँ पे आप जब अपना अकाउंट क्रिएट करोगे तो बाय डिफॉल्ट ये स्क्रीन विजिबल होगी। इस तरीके से आपकी बाय डिफॉल्ट स्क्रीन विजिबल होगी। आपने कब कोड पुश किया, आपके एक्टिविटीज कब ज्यादा रहे, ये इस ग्राफ के थ्रू देख सकते हैं कोई भी। तो आप कितने कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करते थे, ये इस ग्राफ को देख के आपका कंट्रीब्यूशन कितना कंटिन्यूअस है वो इस ग्राफ की तरफ देख के पता चल जाएगा। तो बेसिकली आपका डेवलपर पोर्टफोलियो किसी को भी एनालाइज करना है तो वो आपकी गिटहब प्रोफाइल को एनालाइज करेंगे। नाउ कमिंग टू द रिपोजिटरीज। तो अभी एक एक रिपोजिटरी को हम देखेंगे। तो आप जिन दो रिपोजिटरीज में कंट्रीब्यूट करोगे वो दो रिपोजिटरीज है, बायोट्री एंड पासवर्ड नीटर। तो ये दो ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स हैं जो हमने बनाए हैं और आप लोग भी इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हो। तो कंट्रीब्यूटर्स में आपका नाम आएगा और अगर आप चार पुल रिक्वेस्ट प्रॉपरली यहाँ पे करते हो, पुल रिक्वेस्ट के बारे में भी आपको पढ़ाया जाएगा, तो आप अगर चार सक्सेसफुल पुल रिक्वेस्ट यहाँ पे करते हो तो आपको एक टी शर्ट प्रोवाइड की जाएगी डिजिटल ओशियन की तरफ से। तो फर्स्टली इस बायोट्री नाम के प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं। अगर आप लोगों ने इसके पहले रिएक्ट या फिर मर्न स्टैक पे काम किया है, एंटायरली मर्न स्टैक पे, या वेब डिजाइनिंग में अगर कोई भी काम किया है, तो ये वेब ऐप है एक। इसके पहले आपने लिंक ट्री के बारे में सुना होगा। लिंक ट्री में क्या होता है, जैसे इंस्टाग्राम या कोई भी ऐसे पब्लिक प्रोफाइल्स होते हैं जहां पे आपके बायो वाला सेक्शन होता है, वहां पे लिखने के लिए लिमिटेड कैरेक्टर्स होते हैं। 200-300 कैरेक्टर्स में आप आपका बायो लिख सकते हो। बट जो प्रोफेशनल्स होते हैं या फिर कोई ऐसे फेमस पर्सनालिटीज हो गए या इन्फ्लुएंसर्स हो गए, उनको कॉन्स्टेंटली बायो चेंज करना पड़ता है, अलग अलग इवेंट्स के लिंक वगैरह लिखने पड़ते हैं, तो वो वहां पे हर बार अपडेट करते नहीं बैठ सकते। तो इंस्टेड ऑफ दैट वो एक लिंक प्रोवाइड करते हैं, जैसे ये biotree.horeku ऐप है, तो वो लिंक अपने बायो में ऐड करेंगे एंड देन इस तरीके से एक प्रोफाइल दिखेगी। तो ये साइट कंप्लीटली रिस्पॉन्सिव है, आपके मोबाइल डिवाइसेस में ऐसे दिखेगी। तो ये रोड टू कोड की प्रोफाइल है। तो रोड टू कोड क्या करेगा, हमारा जो इंस्टाग्राम का बायो वाला सेक्शन है वहां पे हम ये सिंपल एक लिंक पेस्ट कर देंगे। तो किसी को भी रोड टू कोड के बारे में जानना है तो वो इस लिंक पे आएंगे, देन ये लिंक ओपन हो जाएगा। तो रोड टू कोड की प्रोफाइल पिक्चर, देन रोड टू कोड का नाम, यहाँ पे टैगलाइन, एंड देन रोड टू कोड के जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स है। रोड टू कोड के गिटहब पे जाना है तो यहाँ क्लिक कर देंगे, रोड टू कोड की गिटहब रिपोजिटरी ओपन हो जाएगी। रोड टू कोड का लिंक्डइन पेज ओपन करना, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो इससे रोड टू कोड का लिंक्डइन पेज ओपन हो जाएगा। एंड बिलीव मी एट द एंड ऑफ दिस सेशन बेसिकली आप ऐसा ऐप आप क्रिएट करोगे, मतलब आप इस ऐप में कंट्रीब्यूट करोगे। आप स्क्रैच से क्रिएट नहीं करोगे लेकिन इस ऐप में आप कंट्रीब्यूट करके आपकी ऐसी प्रोफाइल बनाओगे। जैसे मैं अभी मेरा एक यूजर नेम डालता हूँ, आप जब गिटहब की प्रोफाइल बनाओगे तो आपका एक यूजर नेम होगा, वो आप यूजर नेम अगर यहाँ पे डालते हो तो यह आपके बारे में बताएगा। तो मैं क्या कर सकता हूँ, ये यूआरएल मैं मेरे अपने इंस्टाग्राम के प्रोफाइल में ऐड कर सकता हूँ। तो ये हमारा पहला ऐप है जिसपे हम वर्क करेंगे, जिसके ऊपर आप कोड अपना कंट्रीब्यूट करोगे। देन सेकंड ऐप है हमारे पास पासवर्ड नीटर।
इसमें तो लोगों ने कंट्रीब्यूट करना स्टार्ट भी किया है। कंट्रीब्यूटर्स में देखो, अमरेश सिन्हा, क्वाजी अरशद, रितेश आंगीर, सूरज शेंडे, इन लोगों ने ऑलरेडी इस प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट करना स्टार्ट कर दिया है इस अक्टूबर फेस्ट में। तो ये प्रोजेक्ट कुछ इस तरीके से दिखता है। ये बहुत ही सिंपल वेब पेज है। जिन लोगों को बेसिक HTML CSS जावास्क्रिप्ट आता है ना, वो लोग भी ये कोड कर सकते हैं। तो बेसिकली इस प्रोजेक्ट में होता क्या है, एक रैंडमली एक पासवर्ड जनरेट होता है। जब भी आप किसी वेबसाइट पे पासवर्ड रखते हो तो वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। तो इसीलिए ये स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट करके देता है, जिसमें स्मॉल लेटर्स, अपर केस लेटर्स, स्पेशल सिंबल्स एंड नंबर्स इंक्लूडेड होते हैं, और आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हो। इतना ये सिंपल एप्लीकेशन है। और ओपन सोर्स का मतलब है इनके कोड विजिबल है। तो दोनों एप्लीकेशन के अगर आपको कोड चाहिए तो कोड में जाके आप सीधा डाउनलोड जिप कर सकते हो दोनों के लिए। अगर ये आपको आपके गिटहब प्रोफाइल पे अगर ऐड करना है तो आपको फॉर्क करना होता है, इससे आपके गिटहब प्रोफाइल पे आएंगे। तो ये सारी जो प्रैक्टिस है कि फॉर्क क्या होता है, कोड को क्लोन कैसे किया जाता है, तो अभी थोड़ी देर में रितेश सर और मैं दोनों कोलैबोरेशन में एक प्रोजेक्ट बनाएंगे, एंड देन आप लोग सीखोगे कि कोई भी प्रोजेक्ट को गिटहब का यूज करके टीम कोलैबोरेशन में प्रोजेक्ट को कैसे डेवलप करना है। तो ये था दोनों प्रोजेक्ट के बारे में इंट्रोडक्शन। देन गिटहब पे आप लोगों को प्रोफाइल क्रिएट करनी है। देन अभी हैक्टोबर फेस्ट के लिए आप इलिजिबल कैसे हो, आपको अगर टी शर्ट विन करनी है, मतलब सिर्फ टी शर्ट जीतना ही आपका ये एक टास्क नहीं होना चाहिए। टी शर्ट मिल रही है तो वो हमारे लिए एक मोटिवेशन होना चाहिए, लेकिन मेन जो कोर वैल्यू होनी चाहिए कि ओपन सोर्स में आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हो। तो यहाँ पे रोड टू कोड डॉट सॉरी हैक्टोबर फेस्ट डॉट डिजिटल ओशन डॉट कॉम, इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको स्टार्ट हैकिंग पे क्लिक करना है। देन जैसे ही आप स्टार्ट हैकिंग पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे लॉग इन विद गिटअप करना है। मैंने ऑलरेडी मेरी प्रोफाइल बना ली है, तो यहाँ पे ऐसे दिख रहा है। तो देखो, मैंने अभी तक दो पुल रिक्वेस्ट की है, तो यहाँ पे दो पुल रिक्वेस्ट दिख रहे हैं जो 14 डेज में मैच्योर होंगे, मतलब 14 डेज में यहाँ पे टोटल कंप्लीटेड दिखेंगे, अगर इनको स्पैम वगैरह मार्क नहीं किया जाता है तो। ऐसे अगर आप 4 पुल रिक्वेस्ट करते हो तो आपको टी शर्ट प्रोवाइड की जाएगी। तो यहाँ से आप आपकी प्रोग्रेस ट्रैक कर सकते हो कि आपने कितना कंट्रीब्यूशन किया है, क्या किया है। तो सबसे पहले, कोई भी कंट्रीब्यूशन स्टार्ट करने से पहले, कोई भी कोडिंग स्टार्ट करने से पहले आपको इस वेबसाइट पे जाना है। इस वेबसाइट की लिंक मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, गूगल मीट का चैट बॉक्स है, यहाँ पे मैंने ये लिंक पेस्ट कर दी है। तो फर्स्टली आपको क्या करना है, इस लिंक पे जाके वहाँ रजिस्टर करना है एंड लॉग इन विद गिटहब करना है। गिटहब का अकाउंट नहीं है तो सबसे पहले वो आप लोगों को बनाना है। एंड देन इसके बाद आप लोगों के लिए और भी एक स्पेशल अपॉर्चुनिटी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। एंड द अपॉर्चुनिटी इज, अपॉर्चुनिटी नहीं बोल सकते इसको, स्पेशल ऑफर भी बोल सकते हैं या अपॉर्चुनिटी भी आप बोल सकते हो। गिटहब का एक डेवलपर पैक होता है, एंड उस डेवलपर पैक में आपको बहुत सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। जैसे आपको किसी भी डिजिटल ओशियन हो गया, ऐसे क्लाउड प्लेटफॉर्म्स को अगर कोई भी हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करनी है तो आपको सबसे पहले पे करना पड़ता है, वो भी अमाउंट डॉलर्स में। बट अगर आप किसी कॉलेज के स्टूडेंट हो और आपके पास कॉलेज का आईडी कार्ड है, तो गिटहब क्या करता है, आपको डेवलपर पैक फ्री ऑफ कॉस्ट देता है, जहाँ पे बहुत सारे टूल होते हैं, आपके खुद का डोमेन नेम होता है, होस्टिंग सर्विसेज होती है, और ऐसी बहुत सारी चीजें होती है। तो फर्स्टली कल्याणी मैम आपको डेवलपर पैक के बारे में इन्फॉर्मेशन देंगे, एंड देन उसके बाद रितेश सर एंड मी, हम दोनों साइमल्टेनियसली एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करेंगे आप लोगों के सामने, कि गिटहब पे कैसे पुश करना है, पुल कैसे करना है, गिटहब क्या होता है, गीट क्या होता है, ये सारी चीजें आप अभी प्रैक्टिकली देखोगे। एंड देन उसके बाद आपको बताया जाएगा कि कंट्रीब्यूट कैसे करना है इन दो प्रोजेक्ट्स में। तो कल्याणी मैम आर यू देयर? यस सर। ओके, सो स्टूडेंट्स, नाउ कल्याणी मैम विल प्रोवाइड इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग स्टूडेंट डेवलपर पैक, एंड देन उसके बाद एक्चुअल डेवलपमेंट में स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सर। इज माय स्क्रीन विजिबल स्टूडेंट्स? यस। ओके, थैंक यू। सो स्टूडेंट्स, जस्ट यू हैव टू, आपको गूगल करना है, दैट इज अ स्टूडेंट डेवलपर पैक करके गिटहब ने, जैसे सर ने बताया कि गिटहब ने आपके लिए एक मतलब अपॉर्चुनिटी समझ सकते हो, या फिर स्पेशल ये चीज़ की जहाँ पे आपको इतना अमाउंट पे करना पड़ता है, बट गिटहब ने ये स्टूडेंट डेवलपर पैक आपके लिए एक फ्री ऑफ कॉस्ट रखा है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप डेफिनेटली इसका बेनिफिट उठाएं।
इसमें बहुत सारी चीजें हैं, जैसे डिफरेंट डिफरेंट एप्स बोल सकते हो या फिर वेबसाइट्स, ऑल द थिंग्स आर हियर। सो जैसे कि सबसे पहले आप देख रहे हो कैनवा, तो यहाँ पे कैनवा का 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन है, फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी प्रीमियम वाला, जिसमें आप फ्लायर्स वगैरह बनाते हो, लाइक आप उसमें रिज्यूमे भी बिल्ड कर सकते हो, पोस्टर्स बनाते हो, दैट इज। देन नेक्स्ट इज द डिजिटल ओशन के प्लेटफॉर्म पर आपको क्रेडिट में $100 है इसमें। देन नेक्स्ट इज द नेम चिप के अंदर आपको 1 साल का डोमेन नेम रजिस्ट्रेशन और 1 साल का एक 1 ईयर SSL सर्टिफिकेट भी आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। देन नेक्स्ट है जेड ब्रिंस, तो जेड ब्रिंस के अंदर फ्री सब्सक्रिप्शन मिलेगा आपको। देन उसके बाद क्लाउड सर्विसेज है, साथ साथ इनका आपको क्रेडिट मिलेगा, माइक्रोसॉफ्ट की क्लाउड सर्विसेज। देन आफ्टर दैट एडुकेटिव, एडुकेटिव के आपको यहाँ पे 60+ कोर्सेस है, वेब से लेके पाइथन, जावा, मशीन लर्निंग, ऑल द कोर्सेस आर हियर और विथ 6 मंथ्स एक्सेस। इनका आपको 6 मंथ का यहाँ पे इन कोर्सेस का एक्सेस भी है। और नेक्स्ट नेक्स्ट आता है गिटअप, तो यहाँ पे गिटअप का यस यहाँ पे आपको गिटअप का गिटअप प्रो, जब तक आप एक स्टूडेंट हो तब तक आपको यहाँ पे फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। देन है name.com, यहाँ पे name.com से फिर से एक और डोमेन नेम और उसके साथ डोमेन नेम रजिस्ट्रेशन, देन साथ साथ में SSL सर्टिफिकेट यहाँ पे प्रोवाइड हो रहा है आपको। देन और भी मतलब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आप बूटस्ट्रैप देख रहे हो, बूटस्ट्रैप का आपको बूटस्ट्रैप स्टूडियो पे आपको एक फ्री लाइसेंस मिलेगा। देन नेक्स्ट देख रहे हो आप फ्रंट एंड मास्टर्स जो एक वेबसाइट है उसका 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा उनके सारे कोर्सेस एंड वर्कशॉप के लिए। मतलब इसमें इतनी सारी चीज़ें हैं, साथ साथ ये है .tech domain, यहाँ से आपको एक फ्री ऑफ कॉस्ट डोमेन प्रोवाइड किया जाएगा और दो ईमेल अकाउंट जिसके अंदर 100 100 MB की स्टोरेज मिलेगी, राइट। तो यहाँ पे इतनी सारी चीजें हैं, अगर वन बाय वन एक्सप्लेन करने जाएंगे तो देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स हियर। तो आपको ये सारी चीजें फ्री में प्रोवाइड हो रही है, लाइक आप ये देख रहे हो इंटरव्यू के, जिसमें आपको जो भी फुल कोडिंग इंटरव्यू प्रिपरेशन होती है 3 वीक का कोर्स, उसमें ये जो प्रिपरेशन कोर्सेस है ये भी आपको फ्री में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो जब तक आप एक स्टूडेंट है तब तक आप इन सब चीज़ों का यू हैव टू टेक अ बेनिफिट ऑफ दिस। तो सारे एप्स और सॉफ्टवेयर जो भी डेवलपर्स को चाहिए होते हैं, जो बहुत ही कॉस्टली है, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है गिटहब, राइट। अगर इन सब का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने जाते हो तो इट इज अराउंड मिनिमम 4 to 5 लाख तक जाता है, इन सब का कुल मिला के अगर लेने जाते हैं। तो ये जो भी प्रीमियम वेबसाइट्स हो, जब तक आप एक स्टूडेंट हो, आई रिपीट अगेन, जब तक आप एक स्टूडेंट हो आपको ये सारी चीजें फ्री में हैं, तो इसका बेनिफिट उठाओ। तो इसके लिए आपको एक आपका स्टूडेंट आईडी होना चाहिए और साथ साथ कॉलेज का जो आईडी होता है, राइट, कॉलेज का जो डोमेन है वहां पे आपका ईमेल आईडी होना चाहिए, ठीक है। सो जस्ट आपको गूगल करना है उसके लिए स्टूडेंट डेवलपर पैक, इस फर्स्ट लिंक के ऊपर क्लिक करना है एंड क्लिक ऑन द गेट योर पैक एंड देन देयर इज अ प्रोसेस। यहाँ पे जैसे एड ईमेल एड्रेस बोलता है, देन यहाँ पे अगर आप क्लिक कर दो जैसे स्कूल इशूड ईमेल एड्रेस, तो आपके एक कॉलेज का या फिर ईमेल एड्रेस होना चाहिए, ओके। वो सारी चीज़ें मतलब कॉलेज की सारी चीज़ें होनी चाहिए और इंस्टेड ऑफ दैट आप सीधा यहाँ से भी, जैसे मैं अपना लॉग आउट साइन आउट कर रही हूँ, तो आप यहाँ से भी अगर साइन इन करते हो, सो द ऑल द थिंग्स आर हियर, दैट इज द स्टूडेंट डेवलपर पैक, ठीक है। सो दिस इज फ्रॉम माई साइड, थैंक यू कल्याणी मैम। तो स्टूडेंट्स इसमें इनरोल करना है या विद इन 7 डेज ये आपका एक्टिवेट हो जाता है और आप इनका डेवलपमेंट के लिए यूज कर सकते हो। अभी हम एक प्रोजेक्ट के ऊपर मतलब प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे यूजिंग गीट एंड गीटअप, दोनों टेक्नो गीट एंड गीटअप का यूज करके हम स्टार्ट करेंगे एक प्रोजेक्ट
एंड आप लोग देखोगे कि एक प्रोजेक्ट टीम में कैसे बनाया जाता है, एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करके। तो फर्स्टली रितेश सर स्क्रीन शेयर करेंगे, थोड़ी देर रितेश सर स्क्रीन शेयर करेंगे, देन जब मैं वर्क करूंगा तब मेरी स्क्रीन शेयर करेंगे। तो रितेश सर अभी हम एक छोटा सा ऐप बनाएंगे, हमने इसके बारे में कुछ भी प्लान नहीं किया है, कुछ नहीं किया है, ऑन द गो रन टाइम में हम एक वेब वेब ऐप बनाने वाले हैं। तो रितेश सर आर यू रेडी? यस आई एम रेडी। व्हाट अबाउट स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आर यू रेडी? यस सर। एक दो लोगों का आवाज है तो ठीक है। रितेश सर आप स्क्रीन शेयर कीजिए। तो जस्ट एक सिंपल सा प्रोजेक्ट हम यहाँ पे बनाएंगे जिसमें हम HTML और मिनिमम CSS और मिनिमम जावास्क्रिप्ट का कॉन्सेप्ट हम ऐड करेंगे। सर फर्स्टली ना हम एक काम करते हैं, फर्स्टली हम गिटहब पे एक एम्प्टी रेपो बना देते हैं ताकि स्टूडेंट को फिर ना क्लोन वाला कॉन्सेप्ट यहीं पे समझाने में आसानी होगी। तो पहले गिटहब पे एम्प्टी रिपोजिटरी बनाते हैं एंड देन वहां से क्लोन करते हैं। जस्ट एक स्टेप ऐड हो जाएगा इनिशियली। सबसे पहले हमें गिटहब वेबसाइट पे जाना है और वहां पे आपका अकाउंट क्रिएटेड होना चाहिए। तो पहले आपको आपका अकाउंट क्रिएट करना है। अगर आपको आपका अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, कैसे स्टार्ट करना है, अगर ये आपको पता नहीं है तो आप रूट टू कोड का यूट्यूब अकाउंट पे जा सकते हो। वहां पे सूरज सर ने एक वीडियो अपलोड किया है और उसमें भी आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि गिट क्या है, गिटहब क्या है, कैसे हम वहाँ पे अपनी रिपोजिटरी को अपलोड कर सकते हैं। आपको पूरी डिस्क्रिप्शन वहाँ पे मिलेगी। तो आप रूट टू कोड का जो यूट्यूब चैनल है उसको भी आप देख सकते हो इन सारे इन्फॉर्मेशन के लिए। तो अकाउंट मेरा ऑलरेडी क्रिएटेड है तो मैं यहाँ पे एक न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करूंगा। मेरे नया प्रोजेक्ट जब भी हम नया प्रोजेक्ट अपलोड करते हैं गिटहब पे तो एक न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा होगा ग्रीन कलर का, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें बोलता है कि आपका रिपोजिटरी का नेम क्या है, वो आपको इस इनपुट बॉक्स में टाइप करना है। तो हम जैसे इसको एक मैं स्मॉल प्रोजेक्ट बनाऊंगा बल्ब ऑन ऑफ का, कि हम एक बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा बल्ब ऑन होना चाहिए, दूसरे बटन पे क्लिक करेंगे तो ऑफ होना चाहिए। काफी सिंपल सा प्रोजेक्ट है। आपको प्रोजेक्ट कैसे बनाना है वो आप वो नहीं देखना है, आपको देखना है कि प्रोजेक्ट पे साइमल्टेनियसली दो टीम मेंबर्स या टीम मेंबर्स किस तरह से वर्क करते हैं, किस तरह से गिटहब पे अपलोड किया जाता है। तो प्रोजेक्ट मिनिमम रहेगा लेकिन उसके अलावा जो आपके लॉजिक्स हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे कि कैसे हम यहाँ पे एक साथ टीम में वर्क कर सकते हैं। तो मैं उसका नाम रख देता हूँ नॉर्मल बल्ब ऑन ऑफ, इस तरह से हम यहाँ पे नाम कर सकते हैं। और देन हम यहाँ पे इसके लिए एक रीडमी फाइल क्रिएट करेंगे ताकि हमारे प्रोजेक्ट के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो हम वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लाइक हमारा प्रोजेक्ट क्या है, प्रोजेक्ट में टास्क क्या हो रहा है, वो सारी इंफॉर्मेशन हम वहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं। और याद से इसको क्या रखना है, पब्लिक, प्राइवेट नहीं रखना है, पब्लिक रखना है। और उसके बाद हम इसको क्रिएट करते हैं। ओके तो आई थिंक कि यहीं से मुझे क्लोन करना चाहिए कोडिंग हम हमारे माइक ऑन है शायद किसी का। तो अभी मैं इसको क्लोन करूंगा, ठीक है, मैंने ये रिपोजिटरी यहाँ पे बना दी है, अभी मैं इसको क्लोन करूंगा। तो क्लोन कैसे किया जाता है, किसी भी कोड हो, जैसे यहाँ पे तो अभी कुछ कोड है नहीं अवेलेबल, लेकिन अगर कोड रहेगा किसी का, जैसे आपको अपना ही कोड या फिर अपने पीसी में इंस्टॉल करना है, गिटहब से डाउनलोड करना है, या फिर कोई और पब्लिक आपको जो कोड मिलता है, जो भी आपको ओपन सोर्स कोड यहाँ पे मिलता है, अगर आपको वो आपके पीसी में डाउनलोड करना है तो वो कैसे डाउनलोड करते हैं। तो आपको यहाँ पे एक बटन दिखेगा, किसी भी कोड में जब आप जाओगे जो भी पब्लिक है तो उसमें आपको राइट साइड में इस तरह से एक बटन दिखेगा ग्रीन कलर का अगेन, जिसमें आपको एक नाम दिखेगा कोड, वहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको एक लिंक दिखेगी, इस लिंक पे आप जाओगे तो आपका ये कोड आपको कम्प्लीटली मिल जाएगा। तो इसको हम कॉपी करते हैं यहाँ से, ये राइट साइड में इसको बटन है, इसको कॉपी कर लिया। अब उसके बाद मुझे क्या करना है, जहाँ पे भी मुझे इसको डाउनलोड करना है इस कोड को, वहाँ पे मैं टर्मिनल ऑन करूँगा। जो कमांड प्रॉम्प्ट हमारा होता है हम उसे ऑन करेंगे। ये देखिए टर्मिनल मैंने ऑन कर लिया है, कमांड प्रॉम्प्ट जिसको हम कहते हैं। अब इसके अंदर मुझे क्या लिखना है, सबसे पहले एक कमांड लिखनी है, गिट क्लोन,
git space clone और उसके बाद जो हमने वहां से कॉपी किया था वो एड्रेस मैं पेस्ट कर दूंगा। तो ये सिर्फ आपका ही कोड नहीं, आपका जो भी कोड आपको दिख रहा है गिटहब पे, जो भी पब्लिक है, तो उस कोड को अगर आपको आपके पीसी में डाउनलोड करना है और आपको उसको उसमें चेंजेस करने हैं या फिर उसके अंदर आपको यूज करना है कुछ भी, तो आप इस तरह से उसको क्लोन कर सकते हो आपके पीसी में और लास्ट में आपको एंटर प्रेस करना। तो ये देखिए आपका यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा और वो आपकी पूरी फाइल आपकी इस लोकेशन पे आ जाएगी जहाँ पे भी आपने कमांड प्रॉम्प्ट ऑन किया था। तो ये देखिए यहाँ पे ये ऊपर में फोल्डर आ चुका है, दिस इज माय प्रोजेक्ट फोल्डर, ये फोल्डर ऑनलाइन डाउनलोड हुआ है वहां से। अब मैं इसको ऑन करूंगा मेरे वीएस कोड में, तो वीएस कोड में ऑन करना काफी आसान है। यहाँ पे मैं इस फोल्डर के अंदर जाऊंगा सबसे पहले, जो मेरा फोल्डर न्यू क्रिएट हुआ है इसका नाम है बल्ब ऑन ऑफ। यहाँ पे जाने के बाद मुझे सिंपली लिखना है कोड डॉट, ये एक कमांड है जिससे आपका जो कोड एडिटर है वीएस कोड वो ऑन हो जाता है। अगर आप मैन्युअली करना चाहो तो मैन्युअली भी कर सकते हो, आपके सीधे इस फोल्डर में जाके राइट क्लिक करके आपको एक ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे ओपन विथ वीएस कोड, तो आप इनमें से कोई भी स्ट्रक्चर यूज कर सकते हो। अगर कमांड प्रॉम्प्ट आपका ऑलरेडी ऑन है तो आप वहां से भी जा सकते हो। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा ये मेरा फोल्डर कमांड प्रॉम्प्ट से मेरे वीएस कोड में ऑन हो जाएंगे। ये देखिए ये आ चुका है मेरा फोल्डर, यहाँ पे आपको राइट साइड में नाम दिखेगा कि ये फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे फाइल्स क्रिएट करता हूँ मेरे प्रोजेक्ट की, तो मेरी प्राइमरी फाइल रहेंगी index.html और इसके अंदर हम हमारा सारा टास्क कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हमारा HTML का कोडिंग स्टार्ट कर देते हैं, हेड ताकि हमारा जो भी टाइटल है टैब का जो भी टाइटल वो हम यहाँ पे फिट ऑन कर सकें। टाइटल और यहाँ पे मैं लिखूंगा सिंपल प्रोजेक्ट ऑन HTML CSS एंड जावास्क्रिप्ट। नाउ आई विल स्टार्ट माय बॉडी, यहाँ पे मैं मेरे कोड को स्टार्ट करूंगा लिखना, तो इसको रन भी कर लेते हैं हमारे इस प्रोजेक्ट को, ताकि अगर कोई भी इसका आता है आउटपुट तो हम चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल मैंने कुछ ज्यादा लिखा नहीं है तो कोई आउटपुट यहाँ पे नहीं आ रहा है, लेकिन जैसे हम यहाँ पे कुछ भी राइट डाउन करेंगे, जैसे नॉर्मल साइज मैं यहाँ पे H2 टैग में एक लिखता हूँ माई प्रोजेक्ट ऑन ऑन ऑफ सिस्टम, ये हमारा मैसेज हमें हमारे आउटपुट में यहाँ पे दिख जाएगा। जस्ट रिफ्रेश दिस कोड, ये देखिए हमारा मैसेज हमें दिख रहा है यहाँ पे। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे जावास्क्रिप्ट की कोडिंग स्टार्ट करेंगे। तो आई थिंक कि आपको जावास्क्रिप्ट के बारे में पता है, अगर जिसको नहीं पता है तो आप उसके बारे में पढ़ सकते हो डिटेल में, RTC में आपके लिए वो कोर्स अवेलेबल है। तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे सिंपल सा एक इमेज टैग जिसमें मैं इमेजेस को कॉल करूंगा। यहाँ बटन ऑन ऑफ का मतलब क्या होता है, हम प्रोग्रामर्स हैं तो मैं आपको उस वे से बताऊंगा कि सिंपली क्या होंगे कि हम दो इमेजेस डाउनलोड करेंगे गूगल से, जिसमें एक रहेगा हमारे लिए जिसमें बल्ब ऑन रहेगा। तो मैं यहाँ से गूगल से इमेजेस डाउनलोड करता हूँ, दो इमेजेस ऑन, कि यहाँ से मैं दो इमेजेस डाउनलोड कर लूंगा कोई भी जो भी मुझे ऐड करनी है मेरे प्रोजेक्ट में। सिंपली डाउनलोड दें, एक डाउनलोड कर लेता हूँ सेव इमेज एज मेरे फोल्डर में, जो मेरा फोल्डर था सर डेस्कटॉप पे, फोल्डर में ही सेव करना है इसको और इस फोल्डर में मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। इसका नाम हम ऐसा रखेंगे जो हमें याद रहे, तो ये शायद ऑफ है तो ऑफ, और इसको सेव कर ऑन था वो चेकआउट करके मैं नाम मिस्टेक से वो ऑन हो गया था, इसका रीनेम करेंगे फिर हम ऑन। तो ये हमारे लिए ऑन वाले बल्ब की इमेज हो गई, उसी समय में हम ऑफ वाले बल्ब की भी इमेज डाउनलोड करेंगे। ये हो गया ऑफ,
दोनों इमेजेस हमारी रेडी हैं, अब हम इनको इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इनिशियली मैं यहाँ पे ऑफ वाले बल्ब की इमेज दूंगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट हमारा जो बल्ब रहेगा वो ऑफ रहेगा। तो मैं यहाँ पे उसका लिंक प्रोवाइड करता हूँ, उस इमेज को दिखाता हूँ। तो उसका नाम है off.jpg और इसको मैं ऐड कर लेता हूँ मेरे इस प्रोजेक्ट में। चेकआउट करते हैं, आउटपुट में हमारी वो इमेज दिखती है। देखिए हमारी इमेज यहाँ पे हमें दिख रही है, यानी बल्ब इस समय ऑफ। अब मुझे दो बटन्स ऐड करने, यानी एक बटन पे क्लिक करूंगा तो इमेजेस स्विच होनी चाहिए, यानी अभी ऑफ है, जब भी ऑन बटन पे क्लिक करूंगा इमेज स्विच हो जानी चाहिए। ये जो ऑफ वाली इमेज है वो रिमूव होके ऑन वाली इमेज आ जाएगी वहां पे। तो किसी को लगेगा कि जैसे ऑन बटन हमने क्लिक किया तो बटन हमारा जो बल्ब है वो ग्लो हुआ है। तो हम चेंज करते हैं, बटन्स ऐड करते हैं यहाँ पे। तो पहला बटन जिसका नाम मैं यहाँ पे क्या दूंगा, ऑन। सेकंड बटन जिसका नाम दूंगा मैं ऑफ, ताकि यूजर अगर ऑन करने के बाद ऑफ भी करना चाहे तो कर सके। फिलहाल इसमें कोई कोडिंग नहीं किया, जस्ट चेकआउट करते कि हमारे बटन्स दिख रहे हैं। देखिए दोनों बटन्स दिख रहे हैं, ऑन एंड ऑफ। अब हम यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करते हैं। आवाज स्क्रिप्ट का कोड हम जिस टैग में स्टार्ट करते हैं उसका नाम है स्क्रिप्ट। इस टैग के अंदर ही आवाज स्क्रिप्ट का कोड लिखा जाता है HTML के अंदर। तो इस टैग को हम यहाँ पे स्टार्ट करके एंड भी कर देते हैं, और अब इसके अंदर कोडिंग लिखना स्टार्ट करते हैं। लेकिन जावास्क्रिप्ट का कोड रन कब होता है? रन होता है इवेंट्स के ऊपर। इवेंट का मतलब होता है कि यूजर कौन सा एक्शन वहां पे करेगा कि हमें यह टास्क कंप्लीट करना है, यानी यूजर का कौन सा ऐसा एक्शन होगा कि हम उस टास्क को कंप्लीट करेंगे। तो हमारे लिए यूजर का एक्शन होगा क्लिक करना, क्योंकि यूजर आके यहाँ पे जब क्लिक करेगा तभी हमारा ये क्या होगा, बल्ब चेंज होगा, ऑन से ऑफ से ऑन हो जाएगा और ऑन से ऑफ हो जाएगा। तो हमारे लिए यहाँ पे जो टास्क है वो है ऑन क्लिक के ऊपर, यानी यूजर जब क्लिक करेगा तब। तो मैं ये दोनों के ऊपर ही वो इवेंट फायर करता हूँ। यहाँ पे भी ऑन क्लिक इवेंट फायर करता हूँ, दिस इज माई ऑन क्लिक इवेंट। अब इसमें कौन सी मेथड लिखनी हो हम डिफाइन करेंगे, और यहाँ पे भी सिमिलर टू दैट ऑन क्लिक। इवेंट्स बहुत सारे होते हैं, बट बटन के ऊपर क्लिक इवेंट यूज किया जाता है, क्योंकि यूजर आके बटन पे क्लिक करता है। अब मैं यहाँ पे मेथड्स फायर करता हूँ कि जब यूजर ऑन क्लिक पे आके क्लिक करेगा तो कौन सी मेथड रन होनी चाहिए, यानी वहां पे मैं एक फंक्शन का नाम लिखूंगा। तो नीचे फंक्शन भी बनाना पड़ेगा सबसे पहले। तो फंक्शन बनाया जाता है फंक्शन कीवर्ड का यूज करके, दिस इज माय फंक्शन कीवर्ड। और अभी मैं फंक्शन का नाम लिखूंगा जो यूजर डिफाइन है। ये सिस्टम बेस्ड है, आपको ये लिखना ही पड़ेगा जब भी आप फंक्शन को डिफाइन करोगे। लेकिन फंक्शन का नेम आप कुछ भी रख सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे रख देता हूँ फंक्शन का नेम बल्ब ऑन। ये मैं फंक्शन का नाम यहाँ पे रख देता हूँ। इसमें मैं वो कोडिंग करूंगा जो बल्ब के ऑन होने पे होनी चाहिए। सेकंड यहाँ पे एक और फंक्शन बनाऊंगा जो ऑफ वाले बटन के क्लिक होने के बाद होगा। तो यहाँ पे मैं उसका नाम रख लूंगा बल्ब ऑफ। अभी इन इवेंट्स को मैं कॉल कर लेता हूँ यहाँ पे। ऑन क्लिक के ऊपर क्या कॉल होगा यहाँ पे, बल्ब ऑन। और कॉल करते समय हमें यहाँ पे पैरेंथेसिस देना है, क्योंकि ये हमारा फंक्शन है और फंक्शन को हम नेम के साथ साथ यहाँ पे उसका पैरेंथेसिस से ये भी प्रोवाइड करते हैं कि ये एक फंक्शन है, नॉट अ वेरिएबल, अदरवाइज ये हमारा वेरिएबल के जैसे बिहेव करेगा। और सेकंड वाला हमें यहाँ पे लिखना है बल्ब ऑफ। तो इन दोनों पे ये दो फंक्शन तो कॉल हो रहे हैं, जब भी मैं इस पर क्लिक करूंगा ये फंक्शन आएगा। लेकिन अभी टास्क क्या होगा, इमेज को चेंज करना है। इमेज को चेंज करने के लिए हमें इमेज को आईडी भी देनी है, क्योंकि हम ऐसे कैसे ट्रेस करेंगे कि इमेज को कहाँ से चेंज करना है, कौन सा है लोकेशन है जहाँ से इमेज को चेंज करना है। तो जावास्क्रिप्ट क्या करता है कि अपने टारगेट को एक आईडी देता है, क्योंकि टारगेट हमारे लिए हो गया ये इमेज का कंटेनर। तो हम इसको एक आईडी दे देते हैं। आईडी हम कुछ भी दे सकते हैं, लाइक टारगेट इमेज या फिर ओनली जस्ट IMG, कोई भी नाम आप यहाँ पे दे सकते हो। तो मैं इसको सिंपली IMG देता हूँ। तो ये मेरे लिए एक टारगेट हो गया। तो जावास्क्रिप्ट यहाँ पे बोलता है कि मुझे एक्शन भी बताओ कि ऑन क्लिक के ऊपर टास्क करना है, और टारगेट भी डिसाइड करो कि टास्क कहाँ कंप्लीट करना है। ओके, तो हम यहाँ पे इमेज टैग के अंदर टास्क को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ नॉर्मल सा, या फिर डायरेक्टली हमारा बल्ब ऑफ के बाजू में पैरेंथेसिस चाहिए। देयर आर पैरेंथेसिस मिसिंग फॉर फंक्शन डेफिनेशन। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट, क्योंकि मुझे एलिमेंट चाहिए, क्रिएट एलिमेंट बाय आईडी। जो हमारा एक एक
ये टैग्स होते हैं ना, इनको जावास्क्रिप्ट में एलिमेंट्स कहा जाता है। तो आपके लिए ये एक एलिमेंट हो गया, ये भी एक एलिमेंट हो गया, और जितने भी बटन्स है वो भी एक एक सेपरेट एलिमेंट्स हैं। तो हमें अगर यहाँ से एक भी एलिमेंट चाहिए, जैसे कि हमें इमेज वाला एलिमेंट चाहिए, तो हम क्या करेंगे, उस एलिमेंट को गेट करेंगे। तो डॉक्यूमेंट यानी हमारा कंप्लीट पेज जिसमें हम कोडिंग कर रहे हैं, एंटायर पेज, इसमें से हमें क्या चाहिए, एलिमेंट चाहिए, गेट एलिमेंट चाहिए। और वो एलिमेंट हम कैसे गेट करेंगे, आईडी से। ये देखिए, इसलिए हमें यहाँ पे आईडी लिखना जरूरी है कि इस डॉक्यूमेंट से एक एलिमेंट को गेट करो जिसका आईडी है। अब आईडी क्या है वो भी बताना पड़ेगा, पेरेंथेसिस में मैं बताऊंगा कि उसकी आईडी का नेम क्या है। तो आईएमजी ये उसका आईडी नेम। अब इसके अंदर मुझे चेंज क्या करना है, इसके अंदर मुझे चेंज करना है इसका एसआरसी। ये देखिए एसआरसी चेंज करना है। तो इसके एसआरसी में पहले वैल्यू क्या है, ऑफ डॉट जेपीजी है, और यहाँ पे मैं इसका एसआरसी डायरेक्टली चेंज कर दूंगा, एसआरसी इक्वल टू, यहाँ पे मैं उसका नया पाथ दे दूंगा, जैसे ऑफ डॉट जेपीजी है। तो जैसे यूजर ऑन करेगा तो इमेज कौन सी कॉल होनी चाहिए यहाँ पे, ऑन डॉट जेपीजी। तो चेकआउट करते हैं कि क्या ये हमारा टास्क कंप्लीट होता है। यहाँ पे सेव करते हैं इसको और एक बार पेज को हमारे रिफ्रेश करते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने ऑन बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे इमेज स्विच हो गई। तो किसी को भी लगेगा कि मैंने जब बटन पे ऑन पे क्लिक किया तो वही इमेज ग्लो हो गई, जबकि हमारी इमेजेस यहाँ पे क्या हो रही है, चेंज हो रही है। पहले इमेज एक थी, फिर जावास्क्रिप्ट ने उसको रन टाइम में चेंज किया है। तो हमारी जावास्क्रिप्ट क्या होती है, इंटरैक्टिव लैंग्वेज होती है जो रन टाइम में टास्क कंप्लीट करती है। तो आप जब यहाँ पे इवेंट फायर करते हो ऑन क्लिक वाला, तो अपने टारगेट को सेट करती है और उस टारगेट पे जाके अपना काम कंप्लीट करती है। हमने ऑन तो कर लिया इसको, लेकिन ऑफ वाले पे काम नहीं हो रहा है, क्योंकि ऑफ वाले पे हमने कोडिंग नहीं लिखी है। तो ऑफ वाले पे भी कोडिंग लिखेंगे। अब ऑफ वाले पे कोडिंग क्या लिखेंगे, इसको भी बोलेंगे कि इसी डॉक्यूमेंट से डेटा लेना है आपको, क्योंकि वो जो इमेज है वो इसी डॉक्यूमेंट पे अवेलेबल है। और उसको कैसे ट्रेस करना है, गेट एलिमेंट बाय आईडी। अगेन उसकी आईडी का नाम है आईएमजी, क्योंकि एक ही लोकेशन पे मुझे सारे टास्क करने हैं। तो मैं उसको बोलूंगा कि उस एलिमेंट को गेट करो जिसका आईडी है आईएमजी, और इसका एसआरसी क्या चेंज कर दो। अभी जैसे ही यूजर यहाँ पे ऑन क्लिक, ऑन बटन पे क्लिक करेगा तो ऑन इमेज दिखेगी, लेकिन जैसे वो ऑफ बटन पे क्लिक करता है तो उसको इमेज दिखनी चाहिए ऑफ वाली। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा ऑफ डॉट जेपीजी। नाउ टास्क डन, सेव करते इसको और एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं। अब देखिए स्टार्टिंग हो गई आपकी, आप ऑन पे क्लिक करो, आपका बटन, आपको आपका जो बल्ब है वो आपको ग्लो दिखेगा। आप ऑफ पे क्लिक करो, आपका बल्ब आपको ऑफ जैसे दिखेगा। तो ये हमारा ऑन एंड ऑफ का एक स्मॉल सा प्रोजेक्ट है जो हमने बनाया है जावास्क्रिप्ट और एचटीएमएल का यूज करके। हम तो आई थिंक प्रोजेक्ट हमारा रेडी है। अब मुझे जस्ट इसको पुश करना है हमारे गिटहब पे। तो देखिए मैं कोड यहाँ पे पुश करने वाला हूँ कि कोड हमारा यहाँ पे दिखना चाहिए। जब भी मैं वहां से पुश करूंगा तो कोड यहाँ पे दिखना चाहिए। तो हमें इसके लिए यहाँ से डायरेक्टली पुश किया तो भी चलेगा, हो जाएगा। git add dot git commit, हमें क्या चेंजेस किए हम यहाँ पे कमिट करेंगे, लाइक we added bulb on off project, bulb on off प्रोजेक्ट, ये हमने मैसेज टाइप किया है। तो सबसे पहले आपको अगर कोई फाइल्स अगर आपने ऐड किया है तो उनको इस तरह से ऐड करना पड़ता है, git add dot, फिर आपको क्या चेंजेस आपने वहां पे डन किए वो आपको कमिट करना पड़ता है, git commit dash m,
और वहाँ पे प्रॉपर मैसेज टाइप करना पड़ता है कि आपने इसमें एक्चुअली किया क्या, कि ताकि आपका जो टीम मेंबर है जो इसके बाद में काम करेगा आपके पुश करने के बाद, तो उसको समझ में आए कि आपने टास्क कहाँ तक कंप्लीट किया और उसको कहाँ से स्टार्ट करना। तो ये मैंने इसको ऐड कर दिया है और इसको लास्ट में गिट पुश। अब ये कोड यहाँ पे मैंने पुश कर दिया है, ये कोड मुझे सीधा दिखेगा यहाँ पे, तो इसको रिफ्रेश करते हैं। ये देखिए अभी मेरा कोड यहाँ पे ऑनलाइन अपलोड हो चुका है। तो अभी आगे का जो टास्क है वो सूरज सर बताएंगे आपको कि कैसे इसको वो डाउनलोड करेंगे और उसमें चेंजेस करके उसकी पुल रिक्वेस्ट राइज करेंगे। हाँ, तो देखो स्टूडेंट्स, अभी रितेश सर ने प्रोजेक्ट पब्लिश कर दिया है गिटहब पे। तो इनिशियली ऐसे ही कोई ना कोई मेंटेनर होगा जिसने ऑलरेडी प्रोजेक्ट पब्लिश कर लिया है उनके गिटहब प्रोफाइल पे। तो अभी ये बहुत ही बिगिनर फ्रेंडली प्रोजेक्ट है, तो हम इसी को कंसिडर करेंगे। तो फर्स्टली मैं github.com पे जाता हूँ। जैसे यहाँ मुझे वो प्रोजेक्ट फाइंड आउट करना है, तो क्या करना है, आपको उसकी लिंक पता होनी चाहिए उसको। अदरवाइज आप जिन लोगों को फॉलो करते हो github पे, तो उन लोगों के एक्टिविटीज यहाँ पे ऑलरेडी दिख जाते हैं। तो मैं ऑलरेडी रितेश सर को फॉलो करता हूँ, तो मुझे अभी रितेश सर की एक्टिविटी यहाँ पे दिख रही है। क्रिएटेड रिपोजिटरी 18 मिनट्स अगो, तो मैंने इसको ओपन किया। अगर आपको कोई भी रिपोजिटरी अच्छी लगती है तो उसको स्टार कर देना, ये लाइक की तरह होता है सोशल मीडिया पे। तो अभी देखो हम डायरेक्टली यहाँ पे चेंजेस नहीं कर सकते हैं, फर्स्टली हमें क्या करना है, इसको फॉर्क करना है। देखो अभी ये किसके अकाउंट पे है, मिस्टर रितेश जहांगीर / बलबॉर्न ऑफ, तो ये रितेश सर के अकाउंट पे है, मेरे अकाउंट पे नहीं है। अगर मेरा अकाउंट नॉर्मली देखा जाए तो देखो मेरे अकाउंट के रिपोजिटरीज में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे वो प्रोजेक्ट नहीं दिखाई देगा। तो फॉर्क का मतलब होता है उस कोड को हमारी रिपोजिटरी पे कॉपी करना, हम एक रिपोजिटरी हमारे अकाउंट पे क्रिएट करना एग्जैक्टली। उन दोनों के बीच में कनेक्शन रहेगा बट हमारे लिए वो लोकल रहेगी, हम चाहे वो चेंजेस कर सकते हैं हमारी रिपोजिटरी में, लेकिन वो इसी का एग्जैक्ट कॉपी रहेगा। तो यहाँ पे फॉर्क कर देना है हमें। तो कहाँ पे फॉर्क करना है, तो मुझे दो एक्सेस है, दो अकाउंट का, एक रूट टू कोड और मेरा पर्सनल। तो मैं पर्सनल अकाउंट पे उसको फॉर्क कर रहा हूँ। फॉर्किंग मिस्टर रितेश जहांगीर / bulb-on-off, तो ये रिपोजिटरी मेरे अकाउंट पे फॉर्क हो रही है। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है सूरज शेंडे 247, ये मेरे अकाउंट का नाम है /bulb-on-off। तो जो रिपोजिटरी रितेश सर के अकाउंट पे थी वो मेरे अकाउंट पे भी फॉर्क हो गई, और यहाँ पे लिखा भी आ रहा है फॉर्क फ्रॉम मिस्टर रितेश जहांगीर bulb-on-off। मतलब ऐसा नहीं कि किसी का प्रोजेक्ट हमने कॉपी किया और हमारे नाम से शो कर रहे हैं, वो प्रॉपर दिख जाता है यहाँ पे हमने कहाँ से फॉर्क किया है। और ओपन सोर्स का मतलब भी वही होता है कि आप किसी का भी कोड देख सकते हो, रीयूज कर सकते हो। लाइसेंस पढ़ना होता है आपको कि लाइसेंस क्या दिया हुआ है, बट वो अभी हम नहीं देखेंगे, वो थोड़ा सा डिफरेंट पार्ट है। तो देखो अभी रिपोजिटरीज 42 थे और लास्ट रिपोजिटरी मेरी बायोट्री दिख रही थी, लेकिन अभी मुझे बल्ब ऑन ऑफ भी दिख रही है। तो डायरेक्टली मैं अभी यहाँ पे भी चेंजेस कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और एडिट में जाके यहाँ पे भी डायरेक्ट चेंज कर सकता हूँ अगर स्मॉल चेंजेस है तो। देन क्या क्या चेंजेस किया ये यहाँ पे लिखूंगा और डायरेक्टली यहाँ पे कमिट कर दूंगा। तो जिनको ऑनलाइन चेंजेस करने हैं उनके लिए, जैसे मैं टाइटल अभी चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ पे लिख देता हूँ बल्ब ऑन ऑफ प्रोजेक्ट, ये टाइटल मैंने चेंज कर दिया। और यहाँ भी नीचे जाके मैं लिख दूंगा कमिट मैसेज, मतलब हमने एग्जैक्टली क्या क्या चेंजेस किए हैं। तो यहाँ पे लिख देना है टाइटल चेंजेस या टाइटल चेंज्ड या अप्रोप्रिएट टाइटल चेंज, ऐसे आप जो भी नाम लिखना है वो लिखो। देन आपको सेपरेटली ब्रांच क्रिएट करनी है, डायरेक्टली वहीं पे कमिट करना है। तो ब्रांचिंग वगैरह ये थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्सेप्ट हो जाता है, तो हमें डायरेक्टली अभी मेन ब्रांच पे करते हैं। ब्रांच मतलब एक ही प्रोजेक्ट के दो अलग अलग फोल्डर्स समझ लो, कि जहाँ पे एक प्रोजेक्ट में अलग चेंजेस है, दूसरे प्रोजेक्ट में अलग चेंजेस है, लेकिन ओरिजिनली वो प्रोजेक्ट एक ही है, इस तरीके से। तो अभी मैं मेन ब्रांच पे ये चेंजेस कमिट कर देता हूँ। तो देखो अभी यहाँ पे चेंजेस रिफ्लेक्ट हो गए हैं, बल्ब ऑन ऑफ प्रोजेक्ट यहाँ पे चेंजेस रिफ्लेक्ट हो गए। अभी हम जाके देखेंगे ओरिजिनल रिपोजिटरी में। देखो ये मेरी रिपोजिटरी है, अभी हम रितेश सर की रिपोजिटरी जाके देखते हैं index.html। तो यहाँ पे चेंजेस अभी तक हुए क्या, नहीं हुए हैं, अभी भी वो एग्जिस्टिंग चेंजेस ही दिख रहे हैं, सिंपल प्रोजेक्ट ऑन HTML CSS एंड JavaScript। तो रितेश सर की ये रिपोजिटरी है तो उनके रिपोजिटरी पे उनके ही चेंजेस दिखेंगे,
मैंने वो रिपोजिटरी फोर्क की, मतलब मेरे अकाउंट पे कॉपी की, और देन यहाँ पे मैंने टाइटल चेंज कर दिया। तो कमिट मैसेजेस में देखो टाइटल चेंज दिख रहा है और यहाँ पे चेंजेस दिख रहे हैं, लेकिन ये कौन सी रिपोजिटरी पे हुआ? जो मेरी रिपोजिटरी थी, मैंने जो क्लोन की हुई थी। अभी मुझे क्या करना है, ये चेंजेस ओरिजिनल रिपोजिटरी में पुश कर देना है, बिकॉज मेंटेनर कौन है इस प्रोजेक्ट का? रितेश सर। तो ओरिजिनल प्रोजेक्ट कौन सा है? ये ओरिजिनल प्रोजेक्ट है, बिकॉज यहाँ से सब कुछ मेंटेन होगा, प्रोजेक्ट के बारे में होस्टिंग हो रही है, जो भी हो रही है। तो मुझे अभी मेरे चेंजेस यहाँ पे पुश कर देने। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंट्रीब्यूट पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको फेच अपस्ट्रीम करना है, मतलब कोई भी अगर चेंजेस होते हैं ओरिजिनल प्रोजेक्ट में तो वो इधर भी लाने हैं, तो फेच अपस्ट्रीम कर देना है। अभी यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं, नो न्यू कमिट्स, मतलब हमने ही फर्स्ट टाइम अभी कमिट किया प्रोजेक्ट के बाद। देन कंट्रीब्यूट पे क्लिक करना है एंड देन ओपन पुल रिक्वेस्ट एंड यहाँ पे क्रिएट पुल रिक्वेस्ट। तो पुल रिक्वेस्ट का आप यहाँ पे कुछ भी नाम डाल सकते हो या डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। मैं एम्प्टी पुल रिक्वेस्ट अभी क्रिएट कर रहा हूँ। पुल रिक्वेस्ट का मतलब क्या है कि हम जो मेंटेनर है प्रोजेक्ट का उसको बता रहे हैं कि हमने जो कोड बनाया है उसको भाई आपके प्रोजेक्ट में पुल कर दो। तो मैंने यहां से अभी पुल रिक्वेस्ट डाली है। तो अभी यहाँ पे पुल रिक्वेस्ट दिखती है क्या? हाँ दिखती है। देखो ये अभी रितेश सर का प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि पुल रिक्वेस्ट आ गई है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसका नाम है टाइटल चेंज, और यहाँ पे कौन कौन से फाइल चेंजेस हुए। तो फाइल चेंज में जाओगे तो ये भी दिखेगा कि कौन कौन से फाइल में चेंजेस किए गए। तो यहाँ से मैंने इतना पार्ट रिमूव किया, रेड वाला पार्ट मतलब रिमूव किया और ग्रीन वाला पार्ट मतलब ऐड किया। लेकिन मैं इसको मर्ज नहीं कर सकता बिकॉज मैं प्रोजेक्ट का ओनर नहीं हूँ। तो अभी क्या करेंगे, रितेश सर इसको मर्ज करेंगे। तो अभी रितेश सर की स्क्रीन शेयर करके आप लोगों को दिखा रहे कि प्रोजेक्ट को मर्ज कैसे किया जाता है। रितेश सर आपकी स्क्रीन शेयर करना और आपका गिटहब ओपन करना। तो आप देख सकते हो कि रितेश सर की साइड में अभी पुल रिक्वेस्ट दिख रही है। तो देन अभी वहां टाइटल चेंज पे अगर क्लिक किया तो इसके बाद आप हमें एक ऑप्शन मिलेगा कि पुल रिक्वेस्ट को मर्ज करने का। जैसे हम नीचे आएंगे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो मर्ज पुल रिक्वेस्ट, तो इसका मतलब होगा जो यूजर ने चेंजेस किए उसको अभी हम मर्ज कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं हमारे कोड में। तो यहाँ क्लिक करेंगे अभी तो क्या होगा, जो भी चेंजेस है वो कन्फर्म मर्ज करने के बाद जो सूरज शेंडे 247 वाले यूजर ने चेंजेस किए वो अभी ओरिजिनल प्रोजेक्ट में मर्ज हो गया है। तो अभी देखो मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ आप लोगों को और आप यहाँ पे देख सकते हो अभी। जो ओरिजिनल प्रोजेक्ट था वहां पे चेंजेस हो गए। ये देखो अभी ओरिजिनल प्रोजेक्ट है रितेश सर का, तो यहाँ पे टाइटल चेंज दिख रहा है, index.html में देखो चेंजेस आ गए हैं। ये बल्ब ऑन ऑफ प्रोजेक्ट आ गया है। और कंट्रीब्यूटर्स में अगर देखोगे, देखो राइट साइड में देखो कंट्रीब्यूटर्स में दो लोगों का नाम दिख रहा है कि इस प्रोजेक्ट में दो लोगों ने कंट्रीब्यूट किया। तो अभी मैंने चेंजेस कैसे बताया, यही पे ऑनलाइन ही चेंजेस करने के लिए मैंने बताया, यही पे एडिट करके चेंजेस कर लो, बट ये प्रॉपर तरीका नहीं है। आपको सबसे पहले फॉर्क करना है, ये छोटे मोटे चेंजेस के लिए चल जाता है, लेकिन बिग प्रोजेक्ट्स को आप कैसे करोगे। इसको मैंने फॉर्क कर लिया है ऑलरेडी, तो मेरे अकाउंट पे जाऊंगा, मेरे अकाउंट के रिपोजिटरीज में यहाँ पे बल्ब ऑन ऑफ ये मेरे अकाउंट पे है लेकिन फॉर्ग फ्रॉम रितेश जहांगीर, मतलब वो दूसरे अकाउंट का है। यहाँ से मैं ये URL कॉपी करूंगा, ये मेरा URL कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। मेरा URL मतलब मेरे अकाउंट पे जो ये प्रोजेक्ट है उसका URL। देन अभी हम सेम प्रोजेक्ट यहाँ पे मैं क्लोन कर दूंगा। टर्मिनल ओपन कर दिया मैंने, ये टर्मिनल ओपन हुआ है एंड देन यहाँ पे मैं अभी टाइप कर रहा हूँ गेट क्लोन। क्लोन करना मतलब वो पूरा का पूरा जो कोड है वो यहाँ पे क्लोन कर लेना, एज इट इज कॉपी कर लेना, किस URL से तो इस URL से। तो मैंने जो फॉर्क किया है वो मेरे अकाउंट का URL डाल रहा हूँ। जैसे यहाँ पे एंटर किया तो प्रोजेक्ट क्लोन हो गया। तो आप डेस्कटॉप पे देख सकते हो ये प्रोजेक्ट क्लोन हो गया और जितने भी फाइल्स ऑनलाइन थे वो सारे के सारे फाइल्स यहाँ पे आ गए हैं। तो अभी मैं इसको ओपन करूंगा और अभी मैं कुछ लोकली चेंजेस कर देता हूँ, जैसे सिंपल चेंजेस कर लेते हैं, मतलब अभी तो ज्यादा चेंजेस नहीं करना है, टाइम कम है, बेसिक चेंजेस करूंगा जो जस्ट विजिबल हो।
तो जैसे ये H2 में है, इसके नीचे मैं कुछ लिख देता हूँ बोल्ड में, बिगिनर फ्रेंडली प्रोजेक्ट टू डेमोन्स्ट्रेट गिट एंड गिटहब यूजेस। तो देखो गिट और गिटहब में डिफरेंस क्या है, जो हम कमांड वगैरह टाइप कर रहे हैं वो गिट है, गिट एक सिस्टम बनाया गया है जो इनके पीछे काम करता है, और गिटहब एक सर्विस है। गिटहब के जैसे और भी प्लेटफॉर्म्स होते हैं, गिट बकेट हो गया, बिट बकेट हो गया, गिट लैब हो गया, ऐसे अलग अलग सर्विसेज होते हैं, लेकिन ये सभी लोग इंटरनली गिट ही यूज करते हैं। तो गिट एक सिस्टम है और ये प्लेटफॉर्म्स है, तो हम गिटहब प्लेटफॉर्म का यूज करने वाले। तो मैंने यहाँ पे बेसिक चेंजेस कर दिए, और अभी ऑन बटन को मैं टर्न ऑन लिख देता हूँ और ऑफ को टर्न ऑफ लिख देता हूँ, एंड इसको सेव कर दे रहा हूँ। तो ये चेंजेस अभी सेव कहाँ हुए, हमें लोकली सेव हुए, इसको हमने अभी तक सेव नहीं, लोकली सिर्फ सेव हुए, हमने अभी तक गिट सिस्टम को नहीं बोला कि इन चेंजेस को एक्सेप्ट करो। तो उसके लिए अगर सबसे पहले अगर कोई फाइल है जो ऐड नहीं हुई है तो उसको ऐड कर देंगे गिट ऐड डॉट से, डॉट मतलब सारे फाइल्स। तो गिट अभी सभी फाइल्स को कंसिडर करेगा कि इनमें चेंजेस हुआ है, देन जो कभी चेंजेस हुए हैं गिट कमिट डैश एम, एंड यहाँ पे लिख देंगे कि हमने क्या चेंजेस किया है। तो यहाँ पे लिख देते हैं चेंज्ड बटन नेम्स एंड एंटर। तो यहाँ पे दिखा रहा है, देखो चेंज बटन नेम्स में हमने क्या किया, वो एक ही फाइल में चेंजेस किए, 3 इंसर्शंस हुए और 2 डिलीशंस हुए हैं। तो ये अभी लोकली चेंजेस हुए, अगर ऑनलाइन अभी मेरी रिपोजिटरी देखेंगे ऑनलाइन, ये देखो बल्ब ऑन ऑफ मेरी रिपोजिटरी है, लेकिन यहाँ पे कहीं दिख रहा है कि आपको बटन चेंज नहीं दिख रहा है, बिकॉज मैंने लोकली चेंजेस किया। तो यहां से फिर अभी हम गेट पुश करेंगे, तो अभी जो लोकल चेंजेस है ये मेरी रिपोजिटरी पे चले गए। देखो इसको रिफ्रेश कर देता हूं, तो चेंज्ड बटन नेम्स, तो यहाँ पे ये चेंजेस आ गए, टर्न ऑन टर्न ऑफ, लेकिन ये चेंजेस कहाँ पे है, अभी भी मेरे रिपोजिटरी पे है। रितेश सर की रिपोजिटरी पे गए हैं क्या, नहीं, जहां से हमने फॉर्क किया था वहां पे गए क्या, नहीं। तो सबसे पहले फेच अपस्ट्रीम करना कि अगर कोई यूजर ने चेंजेस किए होंगे तो या फिर फेच एंड मर्ज कर लेता हूं। नाउ कंट्रीब्यूट पे क्लिक करेंगे एंड ओपन पुल रिक्वेस्ट, बिकॉज अभी हमने नए चेंजेस किए है ना ये वाले, तो ये अभी वहां पे पुल रिक्वेस्ट के लिए दोबारा ऐड कर देना है। तो ओपन पुल रिक्वेस्ट करूंगा एंड क्रिएट पुल रिक्वेस्ट, यहाँ पे आप नाम वगैरह दे सकते हो, बटन नेम चेंज्ड एंड अदर माइनर चेंजेस, यहाँ पे आप राइट डाउन कर सकते हो कि आपने क्या क्या चेंजेस किए हैं। तो जैसे टाइटल चेंज हुआ, ताकि आगे वाले पर्सन को कोड रिव्यू करने में आसानी जाए कि एग्जैक्टली आपने किन किन जगहों पे कोड चेंज किया है। तो टाइटल चेंज हुआ हमारा और बटन नेम्स चेंज्ड एंड देन क्रिएट पुल रिक्वेस्ट। तो अभी सेम प्रोसेस रिपीट करनी पड़ेगी। अभी आप रितेश सर के अकाउंट पे जाके देखोगे तो वहां पे एक पुल रिक्वेस्ट आई मिलेगी, बिकॉज ये चेंजेस मैंने मेरे लोकल रिपोजिटरी पे किए थे, रितेश सर के अकाउंट पे नहीं किए थे। तो अभी जाके अगर देखेंगे तो वहां पे ये पुल रिक्वेस्ट मिलेगी। तो अगेन रितेश सर की स्क्रीन शेयरिंग करके आपको दिखाया जाएगा कि कैसे पुल रिक्वेस्ट आई है। जस्ट इसके बाद आपको हम एक सिंपल प्रोजेक्ट बताएंगे जहां आपको कंट्रीब्यूट करना है। मैं दो प्रोजेक्ट, चलो पहले ये पुल रिक्वेस्ट देख लेते हैं। ये देखो ओपन पुल रिक्वेस्ट है, इसको मर्ज किया जाएगा। तो देखो अभी कोड मर्ज हो चुका है, यहाँ पे बटन नेम चेंज्ड भी दिख रहा है और राइट साइड में कंट्रीब्यूटर्स में आपका भी नाम दिखेगा। तो आगे चल के कोई भी अगर देखता है इस प्रोजेक्ट को तो कंट्रीब्यूटर्स में देखो कोई भी देख सकता है कि नहीं इस प्रोजेक्ट में इतने लोगों ने कंट्रीब्यूट किया है। तो जो बिग प्रोजेक्ट होते हैं या थोड़े से एडवांस प्रोजेक्ट्स होते हैं जिनमें आपका नाम दिखता है, तो ये आपके लिए बहुत ही एक तरीके से
अब एक अचीवमेंट हो जाती है कि आप शोकेस कर सको इसको कि हाँ मैंने इस प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट किया है। तो ये था सिंपल वर्क फ्लो की कैसे चलता है। मैंने गिटहब के चीट शीट्स आपके साथ ईमेल पे शेयर कर दिए है, ठीक है, कि आपका ईमेल चेक करना, वहां पे गिटहब के चीट शीट्स है। तो अभी आप कैसे कंट्रीब्यूट करोगे, आपको जब 4 पुल रिक्वेस्ट करने पे आपको टी शर्ट मिलने वाली है, तो आप ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में कैसे कंट्रीब्यूट करोगे अब यह आपके लिए बताऊंगा। तो अभी 4 बजे तक आपके पास टाइम है, मतलब आप बाद में भी कर सकते हो, लेकिन 4 बजे एक नई लिंक जनरेट करके मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, वहां ज्वाइन होके आपके कोई भी डाउट्स होते हैं तो आप क्लियर कर सकते हो, और तब तक आप 4 पुल रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो मैंने 2 प्रोजेक्ट सेपरेट रखे हैं, जिन लोगों को सीरियस कंट्रीब्यूशन करना है उनके लिए एक प्रोजेक्ट है, और जिन लोगों को सिर्फ टी शर्ट के लिए और ओपन सोर्स क्या होता है ये जानने के लिए, सिर्फ टी शर्ट के लिए तो करना भी नहीं चाहिए, लेकिन जिन लोगों को करना है और सिर्फ जानना है कि जस्ट होता क्या है, एक बार जान के छोड़ देना है, तो उन लोगों के लिए भी मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया। मतलब दोनों का फायदा होगा यहाँ पे, जिन लोगों को सिर्फ एक बार देखना है कैसे होता है तो उनके लिए बायोट्री है, और जिन लोगों को सीरियस कंट्रीब्यूशन करना है उन लोगों के लिए पासवर्ड नीटर है। तो देखो, जिनको सीरियस कंट्रीब्यूशन करना है उनके लिए सिंपल स्टेप है कि यहाँ से आप क्लोन करो, आपको जो पॉजिटिव चेंजेस लगते हैं वो चेंजेस करो एंड देन पुश करो। तो जिनको सीरियसली कंट्रीब्यूट करना है वो लोग डिस्कशन में जाके बातें वगैरह कर सकते हैं कि हमें ये चीजें करनी है। जैसे यहाँ पे देखोगे आप, अलग अलग लोगों ने यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है, तो इन लोगों ने जो पहले इश्यू क्रिएट किया है, देखो कॉपी एंड जनरेट बटन वर्क नहीं कर रही थी, तो यहाँ पे उन्होंने ऐसे स्क्रीनशॉट से बोल दिया कि कॉपी और जनरेट बटन वर्क नहीं कर रही है, कैन आई स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस इशू। मैंने कहा यस यू कैन स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस इशू, देन पूरा कंप्लीट हो जाने के बाद उन्होंने सबमिट कर दिया और इशू फिक्स हो गया। तो ऐसे आप डिस्कशन कर सकते हो, ये पासवर्ड नीटर के लिए। लाइव प्रोजेक्ट देखना है तो यहाँ आप जाके देख सकते हो कि ये प्रोजेक्ट कैसे दिखता है, मतलब यही कोड कंपाइल होके वहां पे दिखता है। तो अभी फाइनली आपको क्या करना है, जिन लोगों को कंट्रीब्यूट करना है ओपन सोर्स में, देखो ये बायोट्री नाम का एप्लीकेशन है। पहले तो कंफर्म कर दो कि मेरी स्क्रीन दिख रही है आप सभी को। ओके हाँ, तो यहाँ पे आपके लिए क्या हो जाएगा, ये बेनिफिट ये हो जाएगा कि आप ये लिंक कहीं पे भी शेयर कर सकते हो, आपके रिपोजिटरी वाली ये वाली लिंक। तो जैसे मैं ये शेयर करूंगा, इंस्टाग्राम वगैरह होता है ना, वहां पे ये डाल सकते हो। लिंक ट्री करके ऑलरेडी ऐसा एक एप्लीकेशन है जो ये चीजें प्रोवाइड करता है, लेकिन वो फ्री है, और उसके साथ साथ कुछ चीजें एडवांस चीजों के लिए पे करना पड़ता है लिंक ट्री के लिए। तो हमने ऐसा सोचा कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट ओपन सोर्स बनाया जाए, और ऐसा पहले ना एक एडी हब नाम की कम्युनिटी है उन्होंने भी किया था, तो वहीं से इंस्पायर्ड होकर मैंने ये बनाया है। तो देखो एग्जैक्टली आपका URL बनाना है ऐसे, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले बायोट्री में जाना है, देन इसको फॉर्क कर देना है। अभी ये मेरा ही अकाउंट है तो मैं खुद फॉर्क नहीं कर सकता। सिंपली देखो ये डेटा कहाँ से लोड होता है ये बता देता हूँ। तो सोर्स नाम के फोल्डर में जाना है, देन यूजर्स में जाना है, और देखो आपको पहले गिटहब का यूजर नेम फाइंड आउट करना है, आपका यूजर नेम क्या है। तो राइट साइड में क्लिक करोगे और यूअर प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो आपको आपका यूजर नेम दिखेगा। देखो ऊपर लिखा हुआ है सूरज शेंडे 247, यहाँ पे भी लिखा हुआ है सूरज शेंडे 247, तो ये मेरा यूजर नेम है। तो यहाँ बायोट्री के अंदर सोर्स के अंदर यूजर्स में यहाँ 2 फाइल्स दिख रहे हैं, roadtocode.org/.json और सूरज शेंडे 247.json। तो यहाँ पे ऐड फाइल पे क्लिक करना है आपको, नई फाइल एक ऐड करनी है, देन नाम क्या रखना है, आपका यूजर नेम, जो भी आपका यूजर नेम होता है। किसी का माइक ऑन हो तो ऑफ कर दो। यह यूजर्स के अंदर एक नई फाइल बनानी है, आपका जो भी यूजर नेम है, जैसे सैंपल यूजर नेम डॉट जेसन, ऐसे एक जेसन फाइल क्रिएट करनी है। देन उस जेसन फाइल में क्या करना है, इन में से एक का कोड कॉपी पेस्ट कर देना है, जैसे सूरज शेंडे 247 है, तो ये पूरा कोड कॉपी पेस्ट कर देना है वो नई फाइल में। देन उसके बाद आप क्या करोगे, वो कॉपी पेस्ट करने के बाद ये सारी लिंक्स रिमूव कर दोगे, सिर्फ एक लिंक रहने दोगे, बाकी सभी को यहाँ से रिमूव कर दोगे, यहाँ से यहाँ तक। एंड देन आपका नाम डालोगे, आपके गिटहब के प्रोफाइल, देन आपकी बायो, और यहाँ पे गिटहब की लिंक, देन उसको पुश करके पुल रिक्वेस्ट डालोगे एक बार। ऐसे 4 बार पुल रिक्वेस्ट डालना है, 4 बार हम मर्ज कर देंगे तो आपका 4 पुल रिक्वेस्ट का गोल फिनिश हो जाएगा।
तो अभी रोड टू कोड की टीम में से किसी एक का या फिर आप में से किसी एक का कैसे करना है आप लोगों के साथ स्क्रीन शेयर करके बताता हूँ, ताकि फिर सेम प्रोसीजर आप फॉलो कर सके। तो कौन रेडी, कौन है? ओजल, साहिल, कोई रेडी है टीम स्टूडेंट्स में से? यस सर। हाँ तो आपकी स्क्रीन शेयर करो, मैं बताता हूँ कैसे यहाँ पे कंट्रीब्यूट करना है। और बाकी लोग भी सेम प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो फर्स्टली ओजल आपको गिटहब पे जाना है। देखो गिटहब पे जाने के बाद आपका यूजर नेम जो है वो आपको पता है, ओजल शरणागत है, ओ कैपिटल है, एस कैपिटल है। तो फर्स्टली आप वहां पे सर्च करो, सबसे ऊपर सर्च वाला है ना वहां पे, हाँ वहां पे सर्च करोगे बायोट्री। हाँ यह है प्रोजेक्ट का नाम, नहीं मिल रहा है। अच्छा तो एक काम करो, ऊपर यूआरएल में ऐड करो, ऊपर यूआरएल में github.com। हाँ मिल गया मिल गया मिल गया। देखो यहाँ पे क्या करना है आपको, सबसे पहले सोर्स में जाना है। किसी का मैसेज आया है मुझे, विल इट एक्सेप्टेड एज विल ऑल आर डूइंग सेम चेंजेस कुड बी रिपोर्टेड एज स्पैम। हाँ देखो अगर आप सेम चेंजेस करते हैं तो इसको एज अ स्पैम रिपोर्ट किया जा सकता है। तो ऑलरेडी मैंने दो रिपोजिटरीज बनाए हैं, एक है पासवर्ड जनरेटर जहाँ आपको सीरियस कंट्रीब्यूशन करना है, और यहाँ पे मैं आप लोगों को वही चेंजेस बता रहा हूँ। हर कोई अपनी अपनी फाइल बनाएगा तो वो सेम चेंजेस नहीं है। और ओपन सोर्स का जो गिटहब ने, सॉरी डिजिटल ओशियन ने अक्टूबर फेस्ट ऑर्गेनाइज किया है, तो उसके पीछे का मेन मोटो क्या है कि स्टूडेंट्स को ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूशन कैसे करना ये पता होना चाहिए। और ये मोटो अगर कंप्लीट हो रहा है तो फिर ये आपकी जो पुल रिक्वेस्ट है वो स्पैम नहीं है। लेकिन अगर आप सिर्फ स्मॉल स्मॉल चेंजेस जस्ट फॉर द गेटिंग टी शर्ट आप कर रहे हैं तो वो स्पैम है। लेकिन यहाँ पे आपको सीरियसली चीजें ऐड करनी है, ठीक है, और इम्प्रूव कर सकते हो तो आप इम्प्रूव भी कर सकते, मतलब वो भी कंट्रीब्यूशन करना है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को आता है यहाँ पे रिएक्ट वगैरह, तो आप अदर चेंजेस के लिए भी कंट्रीब्यूट कर सकते हो। तो अभी सोर्स में जाओ, एसआरसी में। हाँ यहाँ यूजर में जाना है एंड देन यहाँ पे ऐड फाइल में जाओ राइट साइड में और क्रिएट न्यू फाइल। एक मिनट, एक्स को ना आपने फॉर्क नहीं किया है, एक मिनट। बायोट वैसे तो ये फॉर्क हो जाएगा ऑटोमेटिकली, लेकिन पहले फॉर्क कर दे, ऊपर क्लिक करो बायोट्री पे। हाँ पहले फॉर्क कर दो, फॉर्क पे क्लिक करो राइट साइड में। तो ये जो है ये आपके इस पे कॉपी हो गया। देखो अभी ये ओजल शरणागत स्लैश बायोट्री दिखा रहे, मतलब ये आपके गिटहब पे अकाउंट पे है। अभी एसआरसी में जाओ, यूजर्स में, वहाँ ऐड न्यू फाइल। तो इस फाइल का जो यूजर नेम होगा, इस फाइल का नाम होगा वो आपके यूजर नेम के इक्वल होगा, दैट इज ओजल शरणागत, ओ कैपिटल एस कैपिटल और डॉट जेसन जेसन। अभी आपको न्यू टैब में ओपन करना है सेम प्रोजेक्ट, न्यू टैब में ओपन करो। रिपोजिटरीज में जाना है आपको, बायोट्री में और एसआरसी में, और वहां पे सूरज 247.json करके होगा यूजर्स के अंदर। तो वहां का पूरा डेटा आपको कॉपी करना है। हाँ वो सूरज 247.json के अंदर का पूरा डेटा कॉपी करो। इसको पेस्ट कर देना, क्या बोलो मेरे इसमें पेस्ट करना? हाँ पेस्ट कर दो। हाँ तो यहाँ पे क्या करना है, अभी लिंक्स वाला जो लिंक्स के एरे है वहाँ पे, देखो लिंक्स का एरे है, तो उनमें से रिमूव कर दो नीचे, सिर्फ वहाँ पे गिटहब वाला लिंक रहने दो, जो एरे है उसको रिमूव कर दो, ये यूट्यूब वाला, हाँ वो एरे है ना, तो एक एक एलिमेंट को रिमूव कर दो, एंटायर एरे मत रिमूव करो, एंटायर एरे नहीं, एरे के एलिमेंट्स को रिमूव करो।
तो जो दो कर्ली ब्रेसेस होते हैं ना वो स्टार्टिंग वाला रहने दो गिटहब वाला, उसके बाद वो दो कर्ली ब्रेसेस के बाद देखो, हाँ वो कॉमा से लेके नीचे तक रिमूव कर दो, रिमूव कर दो और वो कॉमा भी रिमूव कर देना उसके बाद वाला। हाँ तो अभी यहाँ पे आपकी इन्फॉर्मेशन डालो, वो सूरज शिंदे की जगह आपका नाम डालो, वहां पे वो सूरज शिंदे 247 है, वहां पे आपका यूजर नेम डालो गिटहब का। और वो इमेज वाला सेक्शन है ना वहां पे भी सूरज शिंदे 247 की जगह आपका नाम डाल दो। अभी इसको सेव कर दो, नीचे जाके कमिट चेंजेस करना है आपको, नीचे जाना है और वहां पे क्रिएट क्रिएट ओजल शरणागत डॉट जेशन क्रिएट न्यू फाइल पे क्लिक कर दो, कमिट हाँ सॉरी कमिट न्यू फाइल है क्या, हाँ कमिट न्यू फाइल पे क्लिक कर दो। तो आपने कमिट कर दिया, हाँ तो ये हो गया आपका। अभी मेन बायो ट्री पे क्लिक करो, मेन यहाँ पे आ जाओ, मेन प्रोजेक्ट के लोकेशन पे। यहाँ पे आपने चेंजेस किए तो अभी फेच अपस्ट्रीम करना एक बार, अगर किसी ने चेंजेस किए होंगे तो फेच अपस्ट्रीम कर देना एक बार, नहीं किए किसी ने चेंजेस तो आप डायरेक्टली अभी कंट्रीब्यूट पे क्लिक कर सकते हो। ओपन पुल रिक्वेस्ट करना, पुल रिक्वेस्ट में प्रॉपरली डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखना है आपको कि क्यों आपने पुल रिक्वेस्ट डाली है एंड सो ऑन। हाँ क्रिएट करूँ, हाँ हाँ क्रिएट करना है, वो जो राइट वाला सेक्शन है ना वहां से डेटा रिमूव करना था, वो उसको एडिट होता है क्या, देखो राइट साइड में वो थ्री डॉट्स पे क्लिक करके ऊपर ऊपर, नहीं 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 वहां जहां आपने कमेंट लिखा है ना रिव्यूअर के लेफ्ट साइड में, देखो रिव्यूअर्स के लेफ्ट साइड में, वहां से राइट साइड जाओ थोड़ा, राइट साइड और राइट साइड और राइट साइड और राइट साइड, हाँ हाँ वहां पे देखो थ्री डॉट है लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में हाँ वहां एडिट होगा, एडिट हाँ। तो ये पुल रिक्वेस्ट टेम्पलेट वगैरह जो लिखा है ना वो पूरा सेक्शन रिमूव कर दो, आप जितने भी लिखा है पूरा रिमूव कर दो, कंट्रोल ए दबा के प्रेस बैकस्पेस दबा दो और वहां पे लिख दो कि आई एडेड माय प्रोफाइल टू बायोट्री। ये कमिट मैसेज होता है जो क्या शो करना है कंट्रीब्यूटर, मतलब जो मेंटेनर है उसको क्या शो करना है वो आप यहाँ पे लिखते हो। हाँ कर दो, अपने पुल रिक्वेस्ट डाल दिए, तो अभी मेरे पास पुल रिक्वेस्ट आई है क्या, वो हाँ पुल रिक्वेस्ट आई है, ओके इसको मैं अभी मर्ज कर रहा हूँ। अभी आप मेरे अकाउंट पे वो बायोट्री पे क्लिक करो, आ गया सर ऊपर जाके बायोट्री पे, एक्सेप्टेड आ रहा है, हाँ ये अक्टूबर फर्स्ट एक्सेप्टेड, जस्ट एक मिनट, हाँ ऊपर जाओ, ऊपर सबसे ऊपर जाओ और मेन प्रोजेक्ट के होम पेज पे जाओ, वो बायोट्री पे क्लिक करो, हाँ एंड देन राइट साइड से देखो बायोट्री है ना उसको ओपन करो, राइट साइड पे एक लिंक है बायोट्री की, देखो कंट्रीब्यूटर में भी आपका नाम आ गया, कंट्रीब्यूटर्स में वहां क्लिक करो और स्लैश करके आपका यूजर नेम डाल दो वहां पे, अभी वहां लास्ट में स्लैश करके आपका यूजर नेम, इस यूआरएल के बाद स्लैश और आपका जो यूजर नेम है वो डाल दो।
हाँ, तो अभी आपकी प्रोफाइल अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो जैसे ही अपडेट हो जाएगी, यहाँ पे आपने जो भी लिंक दी है गिटहब की दी है, तो नीचे गिटहब की आ जाएगी, और जैसे ही वो आपने अभी एक पुल रिक्वेस्ट की है, तो ऐसे आपको चार पुल रिक्वेस्ट करने हैं, वो लिंक एक के नीचे एक कॉपी करके ऐसे चार लिंक के लिए चार पुल रिक्वेस्ट आपको सबमिट कर देने हैं, तो वो चारों पुल रिक्वेस्ट हम एक्सेप्ट करेंगे, और आप मतलब हैक्टोबर फेस्ट का जो क्राइटेरिया चार पुल रिक्वेस्ट करने का मर्ज होने चाहिए आपके, तो उसमें आप फिर मतलब उस क्राइटेरिया में एलिजिबल हो जाते हो आप लोग, लेकिन आपको सीरियस कंट्रीब्यूशन भी करना है गिटहब का यूज करके, रिक्वेस्ट करने या फिर अलग अलग प्रोजेक्ट पे, एक प्रोजेक्ट पे कर लो कोई प्रॉब्लम नहीं, कुछ दिन है आपके पास तो आप अलग अलग प्रोजेक्ट ढूंढ के वहां पे भी करने का ट्राई कर सकते हो, अलग अलग प्रोजेक्ट पे करते हो तो बहुत अच्छी बात है। हाँ, तो यही वे फॉलो करके आप सभी को भी करना है, तो 4 बजे एक डाउट सेशन रहेगा, उसमें अगर किसी को कुछ भी पूछना है तो आप 4 बजे ज्वाइन हो सकते हो, अदरवाइज अक्टूबर फेस्ट का सेशन मतलब अभी यहीं पे एंड हो जाता है। तो तेजल है क्या यहाँ पे? तेजल आपको अगर कोई इंस्ट्रक्शंस देने हैं तो आप दे सकते हो स्टूडेंट्स को भी। फ्रॉम माय साइड जस्ट आई जस्ट वांट टू ऑल ऑफ यू थैंक यू टू अटेंड दिस सेशन एंड यस आई डिक्लेयर दैट द वेबिनार इज ओवर। So thank you students. Thank you all of you. You all can leave now. Have a good day.